नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं टेक्निकल टारगेट मास्टर। तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा फीचर के बारे में बात करने वाला हूँ जो कि बहुत ही हेल्पफुल है। तो उससे आप अपना फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल के आप नेट चला सकते हैं। तो चलिए देखते हैं। तो पहले क्या करना है कि आपका डेटा ऑन कर लीजिए, उसके बाद फ़ोन को एरोप्लेन मोड में डाल दीजिए। उसके बाद फ़ोन खोलिए और डायल कीजिए *#*46336#*#*। उसके बाद ये आ जाएगा। उसके बाद ये आएगा फ़ोन इन्फॉर्मेशन यूसेज स्टैटिक्स वाईफाई इन्फॉर्मेशन। तो आपको क्लिक करना है फ़ोन इन्फॉर्मेशन पे। तो क्लिक करने के बाद ये एक तो पेज खुलेगा। तो यहाँ पे आपको ढूंढना है टर्न ऑन रेडियो। तो ये टर्न ऑन है रेडियो, तो आपको ये करना है कि ऑफ कर देना है, ठीक है। तो ये देख रहे हैं आप, ऑफ हो गया। तो वह आप अपना नेट चला सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाता हूँ चला के। वीडियो ऑन करके यूट्यूब चलाएं तो लोड वीडियो वीडियो का वाइन से सीरीज और स्लड देखिए, देख पा रहे हैं आप वीडियो चल रहा है। तो देखिए आप फ़ोन एरोप्लेन मोड में है, डेटा भी ऑन है। देखिए विश्वास नहीं कर, देख पा रहे हैं। तो यही है एक हेल्पफुल फीचर। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया। लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।